Realme C63 या 65 है, कोई भी फ़ोन है, तो यहाँ पे आप एक्सटर्नल माइक की सेटिंग कैसे कर सकते हैं। अगर आपको यहाँ पे माइक वगैरह कनेक्ट करना है तो और कनेक्टिंग में प्रॉब्लम आ रही है तो आप सेटिंग पे जाएंगे, इस टाइप से ऑप्शन आएगा। आपको यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन के ऑप्शन पे क्लिक करना है, स्क्रॉल करना है। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा मोर साउंड का, सॉरी मोर साउंड नहीं, यहाँ पे मोर पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको इस पे क्लिक करना है डिफ़ॉल्ट डिवाइस पे। डिफ़ॉल्ट डिवाइस पे ये दिस डिवाइस सेलेक्टेड रहता है बाय डिफ़ॉल्ट, तो आप यहाँ पे एक्सटर्नल डिवाइस सेलेक्ट कर लेंगे। एक्सटर्नल डिवाइस सेलेक्ट करने के बाद कोई भी माइक हो, अब आप यहाँ पे कनेक्ट करोगे ना इस वाले जैक पे या फिर इस वाले जैक पे, दोनों जैक है इसके अंदर, तो यहाँ पे आपका जो साउंड है वो माइक्रोफोन से रिकॉर्ड होगा। ठीक है, माइक वगैरह अगर अवेलेबल है तो, अगर नहीं है तो आपकी नॉर्मल सिस्टम की ऑडियो से रिकॉर्ड होगा, सिस्टम का जो माइक है। ठीक है, तो ये चीज़ आप सेलेक्ट करके रखेंगे और अब यहाँ पे कोई भी माइक वगैरह लगाएंगे तो आपका साउंड जो है प्रॉपर आएगा। अगर तब भी दिक्कत आ रही है तो एक बार आप चेक कर लेंगे माइक की सेटिंग। ठीक है, तो इस टाइप से आप फिक्स कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।